जब हम लोग पीसी बिल्ड करते हैं तो हमें बहुत सारी प्रॉब्लम आती है, जैसे कि कौन सा मदरबोर्ड लें, कौन सा प्रोसेसर लें, कौन सा रैम लें। सबसे मेन इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे ये आती है कि कौन सा रैम लें। आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि कैसे हम लोग सबसे बेस्ट रैम अपने पीसी बिल्ड के लिए चुन सकते हैं और हम अपने पीसी बिल्ड को नेक्स्ट लेवल पे ले जा सकते हैं बिना किसी प्रॉब्लम के। सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे ये आती है कि हमें रैम क्यों चाहिए। रैम तो बहुत मार्केट में मिलती है, हम कोई भी लगा लेंगे, ऐसा नहीं होता है। हमें अपने रैम को अपने प्रोसेसर और मदरबोर्ड के अकॉर्डिंग चूज करना पड़ता है, ना तो आपको बहुत सारे प्रॉब्लम देखने को मिल सकते हैं, जैसे ब्लू स्क्रीन ऑफ डेथ, ब्लैक स्क्रीन ऑफ डेथ। कभी कभी तो हमारा सिस्टम बूट ही नहीं होता है, कभी कभी चलते चलते खुद ब खुद बंद हो जाता है। ये सारे प्रॉब्लम आपको आते हैं एक रैम के कारण, एक छोटी सी चीज के कारण। ये छोटी सी चीज है लेकिन बहुत बड़ी चीज होती है एक पीसी बिल्ड में। तो अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप सिंपली कमेंट कर सकते हैं। सो लेट्स मूव आवर वीडियोस टाइटल, हाउ टू बाय द बेस्ट रैम फॉर पीसी बिल्ड और हाउ टू चूज अ बेस्ट रैम फॉर पीसी बिल्ड। जैसा कि आपको अपने स्क्रीन पे दिख रहा होगा कि रैम कैसे खरीदें, तो सबसे पहले हम लोग कुछ रैम के बारे में जान लेते हैं। रैम असल होता क्या? तो रैम एक रैंडम एक्सेस मेमोरी होती है। इसमें आपको दो टाइप के रैम मिल जाते हैं, एक होता है डायनेमिक रैम, एक होता है स्टैटिक रैम। स्टैटिक रैम बहुत ही एक्सपेंसिव होता है और ये हम लोग अपने पीसी बिल्ड में नहीं करते और ये पीसी बिल्ड के लिए नहीं बनाया गया है। पीसी बिल्ड के लिए आपको डायनेमिक रैम मिलता है, जिसमें भी आपको बहुत सारे कैटेगरी दिखने को मिल जाते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख ही सकते होंगे, जिसमें से आपको DDR, DDR2, DDR3, DDR4 और DDR5। DDR5 अपकमिंग फ्यूचर में आने वाला रैम है। अभी रिसेंटली DDR3 और DDR4 मार्केट में चल रहा है और हम लोग इसी से रिलेटेड पीसी बिल्ड करते हैं। DDR3 भी अब कुछ दिनों में, कुछ मंथ या कुछ सालों में DDR3 भी पूरी तरह से खत्म हो जाएगा। मेनली अब चलेगा DDR4, जो कि अभी सबसे लेटेस्ट यहाँ पे आपको रैम के टाइप में मिल जाता है। और DDR2 और DDR तो आउटडेटेड हो ही चुका है। अब तो हम समझ गए कि हमें कौन सा रैम लेना है, स्टैटिक रैम नहीं लेना है, डायनेमिक रैम लेना है। अब हम कौन सा रैम लें, DDR3 या DDR4? अब इस केस में क्या करें? तो हम इस केस में कहां से पता करें कि अब हमें कौन सा DDR3 या DDR4 लेना है? तो हमें कहीं भी नहीं जाना है, सिंपली अपने CPU और मदरबोर्ड के अकॉर्डिंग रैम लेना है। तो सबसे पहले हम लोग CPU देखते हैं। CPU मान लीजिए कि मैं एग्जांपल लेता हूं Ryzen 5 360 का। इसके अकॉर्डिंग मैं अब अपना रैम चूज करूंगा कि मुझे कौन सा रैम चाहिए। आप इसके स्पेसिफिकेशन को देख सकते हैं, इसके साइट पे जाके कोई भी प्रोडक्ट की स्पेसिफिकेशन उसके साइट पे अच्छे से मेंशन रहती है, सारी बातें आपको मेंशन रहती है। जैसा कि आप इस पिक्चर में देख सकते हैं कि आपको पता चल जाता है कौन सा रैम लेना है। रैम का टाइप यहाँ पे आपको देख सकते हैं DDR4 मेंशन है और यहाँ पे फ्रीक्वेंसी, ये भी एक बहुत ही मेन इंपॉर्टेंट फैक्टर होती है किसी भी रैम को चूज करने से पहले। यहाँ पे आपको 3200 MHz की फ्रीक्वेंसी मिलती है। यहाँ पे आपको रैम की फ्रीक्वेंसी 3200 MHz मिल जाती है, जो कि मैक्स सपोर्टेबल है। मैं हमेशा आपको सजेस्ट करूंगा कि आप अपने प्रोसेसर के अकॉर्डिंग मैक्स फ्रीक्वेंसी की रैम लें, तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, किसी भी तरीके की प्रॉब्लम आपके सिस्टम में नहीं आएगी। तो हम लोग प्रोसेसर के अकॉर्डिंग तो समझ लिए कि हमें कौन सा रैम चाहिए, DDR4 चाहिए और मैक्स सपोर्ट आपको मिल जाती है 3200 MHz की। अब हम लोग चलते हैं मदरबोर्ड के अकॉर्डिंग। पहली बात तो ये कि हम अपना मदरबोर्ड प्रोसेसर के अकॉर्डिंग ही चुनते हैं, तो इसलिए आपको इसमें तो कोई प्रॉब्लम होगी ही नहीं। वैसे भी हम लोग देख लेते हैं एक एग्जांपल के तौर पे, जैसे कि मान लीजिए हम Ryzen 5 3600 के लिए एक मदरबोर्ड ले रहे हैं MPG X570 गेमिंग एज वाईफाई, जो कि बहुत ही अच्छा मदरबोर्ड है। अगर आप चाहते हैं कि आप देखें कौन सा बेस्ट मदरबोर्ड होता है Ryzen 5 3600 और 3600X के लिए, तो आपको ऊपर कार्ड में वीडियो शो हो रहा होगा, वहां से जाके देख सकते हैं। इसमें मैं सारे प्राइस रेंज में आपको बताया हूं कौन सा मदरबोर्ड Ryzen 5 3600 और Ryzen 5 3600X के लिए बेस्ट है, तो आप वहां से जाके देख सकते हैं। तो हम लोग तो अब मदरबोर्ड चूज कर लिए कि ये मदरबोर्ड हमें लेना है। अब इसके स्पेसिफिकेशंस भी आपको इसके साइट पे मिल जाएगी, जैसे कि ये पिक्चर आप देख रहे हैं उसी के साइट पे से ली गई पिक्चर है। यहाँ पे भी आपको दिख रहा होगा DDR4 मेमोरी लिखा है और इसकी सारी फ्रीक्वेंसी यहाँ पे मेंशन है, जैसे कि यहाँ पे मैं लिख दिया हूँ DDR4 और ये सारी रैम की फ्रीक्वेंसी आपको इस मदरबोर्ड में सुटेबल है, जिसमें से आप देख सकते हैं बहुत ही लोएस्ट अगर आप जाते हैं तो 1866 और हाईएस्ट जाते हैं तो 4400। अगर आप ज्यादा फ्रीक्वेंसी का लेते हैं तो आपका प्रोसेसर उसे डाउन करके अपने अकॉर्डिंग ही लेता है जितना उसको रैम की जरूरत पड़ती है। जैसे कि आपकी फ्रीक्वेंसी की मैक्स सपोर्ट 3200 MHz है, अगर आप 4400 लेते हैं तो आपका प्रोसेसर तो सिर्फ 3200 MHz यूज करेगा, बाकी सब बर्बाद हो जाएगा। फ्रीक्वेंसी ज्यादा फ्रीक्वेंसी के साथ नहीं जाए, जो आपका प्रोसेसर मैक्स सपोर्ट कर रहा है उसी के साथ जाए, आपके लिए बेस्ट रहेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और कोई रैम अगर आप लेते होंगे तो उसमें OC लिखा आता है, उसका मतलब होता है ओवरक्लॉकेबल। अगर आपका मदरबोर्ड और प्रोसेसर ओवरक्लॉकेबल है तो आप उस रैम के साथ जाएं तो बहुत ही बेस्ट रहता है। इस केस में तो आपका Ryzen 5 3600 और ये मदरबोर्ड दोनों ओवरक्लॉकेबल है। अब ज्यादा जानना चाहते हैं मदरबोर्ड के बारे में तो मैं आपको बता ही चुका हूं कि आपको इंडिया स्क्रीन में या फिर कार्ड में आपको वो वीडियो मिल जाएगा पीसी बिल्ड स्पेशल नाम से। तो अब हम लोग यहाँ पे देख लिए कि आपको कौन सी रैम चाहिए, DDR4 चाहिए और आपको फ्रीक्वेंसी कौन सी चाहिए, 3200 MHz की फ्रीक्वेंसी चाहिए। तो हम लोग देखते हैं, देखिए आपको इस मदरबोर्ड में भी 3200 MHz की फ्रीक्वेंसी मिल जाती है, जो कि आपके लिए बहुत ही बेस्ट सुटेबल रहेगी। तो अब हम इस दोनों को कंबाइन करके हम समझ गए कि हमें क्या चाहिए, DDR4 रैम
और फ्रीक्वेंसी 3200 MHz। किसी तरह से आप अपने लिए बेस्ट रैम ले सकते हैं। आपको थोड़ा बहुत रिसर्च करना पड़ेगा, थोड़ा बहुत आपको साइट पे जाकर चेक करना होगा, थोड़ा बहुत आपको प्रोसेसर का स्पेसिफिकेशन जानना होगा, तो जाके आप अपने लिए पीसी बिल्ड अच्छे से कर सकते हैं। तो चलिए अब चलते हैं कुछ क्वेश्चन पे जो इससे रिलेटेड पूछी जाती है। तो सबसे पहला क्वेश्चन ये है, व्हाट हैपन व्हेन वी गो विद ए हाई फ्रीक्वेंसी ऑफ रैम। जैसा कि मैं बता दिया, ये आपके वेस्ट ऑफ मनी हो जाती है। और दूसरा कि अगर हम लो लेते हैं तो क्या होता है, लो लेने के बाद हमें बहुत सारे प्रॉब्लम अकर्स होते हैं, जैसे कि ब्लू स्क्रीन ऑफ डेथ और ऑटो शटडाउन हो जाता है सिस्टम, या कभी कभी तो बूट ही नहीं होता। ये सारे प्रॉब्लम आपको हो जाते हैं। और ये तीसरा कि अगर हम किसी और टाइप का रैम लेते हैं, मान लीजिए हमें DDR4 चाहिए लेकिन हम ले लेते हैं DDR3, तो क्या होगा, तो आपका सिस्टम बूट ही नहीं करेगा। और सबसे पहले बात कि वो मदरबोर्ड के स्लॉट में फिट ही नहीं होगा। यहाँ पे अब फोर्थ क्वेश्चन है कि आप लोगों को क्वेश्चन पूछना, जो भी आप लोगों का क्वेश्चन रहेगा यहाँ पे लिस्ट होता जाएगा, तो आप पूछ सकते हैं बेधड़क जो भी क्वेश्चन आपको इससे रिलेटेड है। तो यही था आज का वीडियो। आई होप आपकी सारी कंफ्यूजन दूर हो गई होगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग।